What's up guys? My name is मोहम्मद सादुल्ला। आज की इस वीडियो में आपको मैकेनिकल कीबोर्ड में कैसे ल्यूब्रिकेंट लगाया जाता है, किस तरह से लगाया जाता है और कौन सा ल्यूब्रिकेंट आपके मैकेनिकल कीबोर्ड को स्मूथ और स्पीडी बनाएगा। तो इस वीडियो में आज आपको मैं ल्यूब करना सिखाऊंगा मैकेनिकल कीबोर्ड को, वो भी अल्फ़ाबेटिक की को सिर्फ ल्यूब करना सिखाऊंगा। ल्यूब चलिए समझ लेते हैं भाई, ल्यूब क्या होता है। ल्यूब मीन्स होता है जैसे अपनी बाइक में आप कैस्टर ऑयल डालते हैं, वही अपने मैकेनिकल कीबोर्ड में एक गेमर, एक सॉफ्टवेयर डेवलपर या टाइपिस्ट अपने मैकेनिकल कीबोर्ड को स्मूथ और स्पीडी बनाने के लिए ल्यूब करता है। मैकेनिकल कीबोर्ड का ल्यूब्रिकेंट कई प्राइस रेंज में आता है, जो कि बहुत महंगा पड़ता है। आज की इस वीडियो में आपको जुगाड़ बताऊंगा कि कैसे आप घर में इस्तेमाल होने वाले लिप बाम से भी आप ल्यूब कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह मेरा कीबोर्ड कॉस्मिक वाइट का CBGK12 ब्लैक आई विथ ब्लू स्विचेस के साथ, जिसमें जिक्सन की ब्लू स्विच लगी है, जो कि फुल्ली मैकेनिकल कीबोर्ड है, एंटी घोस्टिंग विथ RGB इफेक्ट के साथ। इसमें मुझे लुब्रिकेंट करना है, तो मैंने सबसे पहले इसकी की निकाल ली है की कैप पुलर से, जो कि ये रखा है की कैप पुलर। इससे मैं की कैप निकाल लेता हूँ। की निकल गई ऐसे, तो मैंने पहले से निकाल के रखा है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप अपना काम कर सकें। तो ये है लिप बाम। लिप बाम देख सकते हैं, हिमालय का लिप बाम है। इसको हम पर स्विच के ऊपर जो है एक एक ड्रॉप लगा देंगे। देखिए कितनी क्वांटिटी से लगाते हैं हम। ये देखिए, इसे दबाएंगे और दबाने के बाद ये लग गया। लगने के बाद इसको ऐसे पुश कर देंगे, कई बार पुश कर देंगे इसे ऐसे ऐसे। फिर ऐसे ही इसमें करेंगे, ऐसे करके इसे पुश कर देंगे जब तक ये अंदर चला ना जाए। ऐसे देखिए चला जाएगा अभी कुछ देर में। ऐसे तेज तेज मारेंगे, ऐसे तेज तेज मार के इसे पर की पे जो है स्विच पे ऐसे लगा देंगे। जैसे दो हमने करके दिखा दिया आपको, वैसे ही इसमें हर में लगा देंगे और इसको कोई कपड़े से इसको साफ़ कर देंगे। ऊपर ऊपर साफ़ कर देंगे, इसके तिकोने को साफ़ कर देंगे। ऐसे मारने के बाद 10-20 बार मार दीजिए पर की पे, स्विच पे, और इसे कोई भी कपड़े, देखिए अंदर चला गया, सब अंदर तब चला गया। ये ल्यूब्ड हो गया, इसी को कहते हैं ल्यूब। अब हम आपकी वीडियो को बड़ी कर देंगे तो आपको परेशानी होगी, इसलिए मैंने 2 बस बता दिया है। इसको आप हर की पे अल्फ़ाबेट पे चाहिए कर लीजिए, चाहे इस पर। देखिए मैंने टाइपिंग करता था तो इसकी की टूट गई थी, तो मैंने इस पर जो है सब लगा दिया। दूसरी की, इसकी की जो है मैंने इस पर लगा दिया है, इन पर ये जो रखी हुई है देखिए, कोई भी ASDF नहीं ना, तो टाइपिंग से टूट गई मेरी सब कीज़। तो आप ऐसे ही कर लीजिएगा और कपड़े से साफ़ कर लीजिएगा। कपड़े से, नॉर्मल कपड़े से बस रख दीजिएगा, कपड़े से साफ़ हो जाएगा। मगर इसको 10-20 बार लगा ऐसे कर दीजिएगा, ये ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे। फिर कपड़े से फाइनल टच कर लीजिएगा साफ़ करके, फिर अपनी की को लगा लीजिएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी कि हाउ टू ल्यूब योर कीबोर्ड। तो ओके बाय। तो चलिए ल्यूब के बाद इसका साउंड टेस्ट चेक कर लेते हैं कितना सॉफ्ट हो गया है। देख रहे हैं कितना रिच साउंड आ रहा है।
बिल्कुल मक्खन, देख रहे हैं। बहुत स्मूथ हो गया। तो आप भी अब ल्यूब कर सकते हैं।